इन 3 चीजों के फायदे जानकर आप अपनी डाइट की बदल देंगे। तीसरा वाला तो दिमाग हिला देगा। पान का पत्ता खांसी और कफ को दूर करता है। अगर इन पत्तों को पानी में उबालकर पिया जाए तो कफ निकल जाता है और खांसी कम हो जाती है। नंबर 2, पनीर में मौजूद विटामिन बी आपकी याददाश्त, एकाग्रता और ब्रेन फंक्शन को तेज बनाता है। अगर आपको पढ़ाई में ध्यान नहीं लगता तो पनीर आपकी मदद करेगा। नंबर 3, दही में मौजूद एमिनो एसिड तनाव कम करता है और दिमाग की क्षमता बढ़ाता है। रोज थोड़ा दही खाने से आपका ब्रेन एक्टिव और शार्प रहता है।